आज तो मजा आएगा। माली को बेवकूफ बना के आम चुराऊंगा। वाह, कितना मीठा आम है। हल्क भाई, इधर आओ, इस बंदर को अकल सिखाओ। क्या हुआ माली? ये बंदर परेशान कर रहा है। क्या हुआ माली? ये बंदर परेशान कर रहा है। समझ गया हल्क भाई। अब से चोरी नहीं करूंगा।